Now, as we have already discussed in detail about DNA, the next topic is RNA. The full form of RNA is ribonucleic acid. As I already told when I was teaching you DNA, that it is called as ribonucleic acid because it has ribose sugar. Okay? So, basically, one thing is common in DNA and RNA that they are the polymers of nucleotides. This you have already studied. DNA is also a polymer of nucleotide. Similarly, RNA is also a polymer of nucleotide only. And you know what is a nucleotide? This all is a kind of revision which you have already gone through in the previous video. So, a nucleotide is made up of pentose sugar. I am talking about one nucleotide. One nucleotide is made up of pentose sugar, nitrogenous base pairs and phosphoric acid. So, DNA and RNA differ only in one respect. This formula or this kind of line or this kind of box you have seen in the previous video when we were studying DNA. There also you have seen the same pentose sugar was there also, but in the DNA it's which one? Deoxyribose sugar. In RNA the sugar is ribose. And DNA it was deoxyribose. So ribose sugar, ek difference ye ho gaya DNA RNA mein. And the second one is in the nitrogenous base pairs. In the DNA it has ATCG, but in the RNA uracil is present in place of thymine. Okay, so the nitrogenous base pairs in RNA are, in purines they have adenine and guanine, and in pyrimidines they have cytosine and uracil, right? And then phosphoric acid is also there. So this is the structure of one nucleotide. A pentose sugar which is ribose, nitrogenous base joined on the first carbon, and on the fifth carbon phosphodiester bond is formed to join this phosphoric acid, right? So this is the structure of one nucleotide. When many nucleotides of such type they join together, they make the entire chain of RNA, right? So RNA is single stranded. ये एक और बहुत important difference है DNA और RNA में, कि DNA का double helical structure होता है, but RNA is single stranded. उसमें एक ही strand होता है. So RNA is of three types. तीन तरह के होते हैं, depending upon the function they perform. वो जो काम करते हैं उसके basis पे RNA are of three types. Messenger RNA, that is in small, it is written as small mRNA. So it, what is the function of mRNA? mRNA carries information from DNA and then for the purpose is the protein synthesis. So messenger RNA is called as messenger RNA because it carries the message. Uska naam messenger isiliye pada kyunki wo messenger hai, wo message le jata hai. Theek hai? DNA ka message le jata hai. It carries the message of DNA. Theek hai? For the purpose of protein synthesis. राइट आरएनए का मेन काम हम जब पढ़ते हैं तो हम यही कहते हैं आरएनए डज द प्रोटीन सिंथेसिस. ठीक है, इसलिए कहते हैं क्योंकि अभी आगे समझ में आएगा कि आरएनए तीन तरह का होता है, एमआरएनए, आरआरएनए और टीआरएनए, और इन तीन में से दो का काम प्रोटीन सिंथेसिस ही है. तो इसीलिए हम ओवरऑल कह सकते हैं कि आरएनए का मेजर फंक्शन क्या है, टू डू द प्रोटीन सिंथेसिस. बट जब प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा होता है तो प्रोटीन सिंथेसिस होने के लिए डीएनए का मैसेज कौन कैरी करता है? एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए, मैसेज कैरियर है, इसीलिए एमआरएनए या मैसेंजर आरएनए इसका फुल फॉर्म है. सेकेंड टाइप ऑफ आरएनए इज राइबोसोमल आरएनए, आरएनए आर आरएनए इन शॉर्ट, एंड आर स्टैंड्स फॉर राइबोसोमल आरएनए. इट ऑल्सो डज द प्रोटीन सिंथेसिस. लास्ट एंड द थर्ड टाइप ऑफ आरएनए इज टी आरएनए. सो फुल फॉर्म इज ट्रांसफर आरएनए. टी आरएनए का फुल फॉर्म क्या है? ट्रांसफर आरएनए. टी स्टैंड्स फॉर ट्रांसफर. सो ट्रांसफर ऑफ अमीनो एसिड्स फ्रॉम साइटोप्लाज्म टू साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. व्हाट इज द फंक्शन ऑफ टीआरएनए? टीआरएनए व्हाट इट डज? इट डज द ट्रांसफर ऑफ अमीनो एसिड. ये अमीनो एसिड का ट्रांसफर करता है साइटोप्लाज्म से प्रोटीन सिंथेसिस की जगह तक. क्लियर है? तो पर्पज वही है कि काम मेजर क्या हो रहा है? प्रोटीन सिंथेसिस. मैसेंजर आरएनए मैसेज ले जाते हैं, राइबोसोमल आरएनए राइबोसोम्स सिंथेसाइज करते हैं और प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं, और ट्रांसफर आरएनए अमीनो एसिड ट्रांसफर करता है कब? जब प्रोटीन सिंथेसिस होना हो तब. नाउ वी विल डिस्कस दीज थ्री टाइप्स ऑफ आरएनए इन विद डिटेल. फर्स्ट वन वॉज एमआरएनए और मैसेंजर आरएनए. सो एग्जिस्टेंस ऑफ एमआरएनए वॉज टोल्ड बाय जैकॉब एंड मोनाड इन 1961.
जैकॉब JACOB एंड MONAD. सो जैकॉब एंड मोनाड हैज फर्स्ट टाइम टोल्ड द एग्जिस्टेंस ऑफ मैसेंजर RNA. देन दे गेव एन आइडिया ऑफ अ मॉलिक्यूल दैट इज मैसेंजर RNA. व्हाट इट डज, इट टेक्स द मैसेज ऑफ DNA वेयर टू द राइबोसोम वेयर द प्रोटीन सिंथेसिस इज टेकिंग प्लेस. ओके, तो मैसेंजर RNA का काम क्या है, ये DNA का मैसेज ले जाता है. कहां ले जाता है, राइबोसोम में. किस पर्पज से, क्योंकि उसे प्रोटीन सिंथेसिस कराना है राइबोसोम में. राइट, सो आई होप द मीनिंग ऑफ मैसेंजर RNA एंड द फंक्शन ऑफ मैसेंजर RNA इज क्लियर. द सेकेंड टाइप ऑफ RNA इज tRNA विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज ट्रांसफर RNA. दे हेल्प इन ट्रांसफर ऑफ अमीनो एसिड्स दैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. ये सबसे छोटा होता है साइज में, इट्स द स्मॉलेस्ट RNA. द सोल्यूबल RNA कैन बी डिवाइडेड इन द सोल्यूबल RNA कैन बी डिजोल्व इन वन मोल NaCl एंड इट इज ऑलवेज सिंगल स्टैंडर्ड. एक ही स्टैंड होता है और आप इसे डिजोल्व कर सकते हैं वन मोल ऑफ NaCl में. ठीक है, इट्स स्ट्रक्चर इज लाइक क्लोवर लीफ लाइक स्ट्रक्चर. क्लोवर लीफ मतलब लॉन्ग जैसा स्ट्रक्चर होता है, लॉन्ग जैसा दिखाई देता है. सो ये जो क्लोवर लीफ स्ट्रक्चर है ये एक्चुअली अमीनो एसिड बाइंडिंग साइट्स है. ये इसका स्ट्रक्चर ड्रॉन है, ध्यान से देखें. DNA का कैसा स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर, ऐसे रिबन टाइप का. ठीक है, और उसमें भी दो रिबन होते हैं जो आपस में ऐसे उलझे हुए होते हैं, स्पाइरल टाइप. लेकिन RNA में क्या है, एक ही स्पाइरल है. देखो 5' to 3'. यहां क्या होता है, एंटी पैरेलल दो स्ट्रैंड्स होते हैं, 3' से 5', दूसरा होता है 5' to 3'. यहां फिर सिर्फ एक ही स्ट्रैंड है 5' to 3', और ऐसा बोल रहे 3' to 5'. क्लियर है, यहां पर एक OH जुड़ा हुआ है. नाउ यू सी इन दिस स्ट्रक्चर देर आर थ्री लूप्स. एक लूप ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये है. इनके प्रॉपर नाम है. दिस लूप इज कॉल्ड एज टी लूप. इसका क्या काम है, टी लूप. और दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज GTPCG लूप. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज GTPCG लूप. ओके, अब आप इस टी लूप के ऊपर यहां देखे 3' end जहां हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट है, ये हमेशा कोड करता है ACC को, यानी एडेनिन साइटोसिन साइटोसिन को कोड करता है. ठीक है, और अमीनो एसिड बाइंडिंग साइट है. राइट, देन ये वाला जो लूप है या ये वाला जो आर्म भी बोल सकते हैं आप इसको, दिस इज कॉल्ड एज एंटीकोडॉन आर्म और एंटीकोडॉन लूप. द थर्ड लूप इज कॉल्ड एज डी लूप. इसे डी लूप कहते हैं या फिर DIHU लूप भी कहते हैं. एंड इट हेल्प्स इन अमीनो एसिड रिकॉग्निशन. और ये प्रोटीन सिंथेसिस के दौरान अमीनो एसिड के रिकॉग्निशन का काम करता है या अमीनो एसिड के रिकॉग्निशन में मदद करता है. सो इफ यू लुक एट इट क्लियरली, इट हैज थ्री लूप्स एंड आई टोल्ड व्हाट आर द नेम्स ऑफ द थ्री लूप्स. एंड हियर एट द 3' end इट इज रिटन ACC. व्हाई इट इज रिटन ACC हियर, बिकॉज द 3' end ऑलवेज कोड्स फॉर ACC. ओके, नाउ बिकॉज ऑफ बॉन्डिंग बिटवीन नाइट्रोजनस बेस ऑफ सेम स्ट्रैंड्स इट अक्वायर्स क्लोवर लीफ लाइक स्ट्रक्चर. इसका स्ट्रक्चर ऐसा क्यों हो गया, यूजुअली हम कहते हैं RNA सिंगल स्टैंडर्ड है, मतलब जैसे DNA डबल होता है तो इसमें दो हेलिक्स होते हैं, तो RNA में एक ही हेलिक्स होना चाहिए. फिर ये ऐसे क्वाइल्ड कैसे हो गया, ऐसे गोल गोल कैसे हो गया, तो इट इज बिकॉज देर इज टेकिंग प्लेस द बॉन्डिंग. बॉन्डिंग हो गई है नाइट्रोजनस बेसिस में. अगर यहां ये जो स्ट्रैंड है ये अगर बॉन्डिंग कर ले आपस में तो ये फोल्ड हो जाएगा ऐसे. तो बॉन्डिंग, ड्यू टू बॉन्डिंग द स्ट्रक्चर इज लाइक क्लोवर लीफ स्ट्रक्चर. ट्रांसफर RNA इज ऑल्सो कॉल्ड एज अडेप्टर RNA. इसे अडेप्टर RNA भी कहा जाता है. नाउ द थर्ड एंड द लास्ट टाइप ऑफ RNA इज rRNA और ऑल्सो कॉल्ड एज राइबोसोमल RNA. इट इज एसोसिएटेड विद अगेन प्रोटीन सिंथेसिस. ये सबसे बड़ा होता है, ध्यान रखें. tRNA इज द स्मॉलेस्ट एंड rRNA इज द लार्जेस्ट इन साइज एंड इट ऑल्सो हेल्प्स इन द प्रोटीन सिंथेसिस. तो दिस वॉज ऑल अबाउट RNA इन डिटेल, राइट. एंड आई होप यू हैव अंडरस्टूड दैट देर वर सर्टेन डिफरेंसेज इन DNA एंड RNA, वेरी ऑब्जर्वेबल डिफरेंसेज यू माइट हैव नोटेड, बट आई एम समराइजिंग इन शॉर्ट ओवर हियर. द फुल फॉर्म ऑफ DNA एंड RNA इज डिफरेंट ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ शुगर. सो शुगर प्रेजेंट इन DNA वॉज deoxyribose. ये एक मेजर डिफरेंस है. Whereas the sugar present in RNA is ribose sugar. दोनों ही 5 carbon sugar है, मगर दोनों में कुछ कुछ difference था जो हमने DNA section में already
डिस्कस किया. देन देयर फुल फॉर्म इज डिफरेंट. देन देयर फुल फॉर्म इज डिफरेंट. डीएनए स्टैंड्स फॉर डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, राइट, एंड आरएनए स्टैंड्स फॉर राइबोज न्यूक्लिक एसिड. ये एक डिफरेंस हो गया. अगला डिफरेंस था स्ट्रक्चर में. तो डीएनए इज डबल हेलिकल स्ट्रक्चर, डबल स्ट्रैंडेड होता है डीएनए, एंड आरएनए इज सिंगल स्ट्रैंडेड. आरएनए में सिर्फ एक स्ट्रैंड होता है. एक और डिफरेंस आपने देखा नाइट्रोजनस बेसिस में, कि डीएनए में एडेनिन बाइंड्स विथ थाइमिन एंड साइटोसिन बाइंड्स विथ गुआनिन. ठीक है, ये पेयरिंग चलती है. ठीक है, और आरएनए में एडेनिन बाइंड्स विद यूरेसिल, मतलब थाइमिन की जगह यूरेसिल प्रेजेंट होता है, बाकी सब कुछ सेम है. तो बेस पेयर भी दोनों में चार चार है, मगर जो एक बेस पेयर है वो दोनों का अलग है. यहां ध्यान दें, डीएनए में एटीसीजी होता है लेकिन आरएनए में एयूसीजी होता है, इसमें टी की जगह यू होता है. सो दिस इज द फोर्थ एंड द लास्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस. ठीक है, उसके बाद इनके फंक्शन के बेसिस पे भी इनमें फिफ्थ डिफरेंस आप बता सकते हो. मैं बहुत कम वर्ड्स में आपको डिफरेंस बता रही हूं. द लास्ट एंड द फिफ्थ डिफरेंस इज डीएनए इज द कैरियर ऑफ जेनेटिक मटेरियल. इट कैरीज जेनेटिक मटेरियल फ्रॉम वन जनरेशन टू अदर, वेर एज द फंक्शन ऑफ आरएनए इज टू डू द प्रोटीन सिंथेसिस. प्रोटीन सिंथेसिस. सो डिपेंडिंग ऑन द फंक्शन दिस इज द डिफरेंस. डिपेंडिंग अपॉन द नाइट्रोजनस बेस पेयर्स दिस इज द डिफरेंस. Depending upon the structure, having the number of strands, this is the difference. Depending upon full form, this was the difference. And depending upon the difference in the presence of sugar, this was the difference. So these were the easiest five differences between DNA and RNA. I hope you have understood properly. Thank you for watching.